शीत दिने आपण चेष्टा करेंगे आपंकर स्वेटर भाया जिनस चदर भाया जिनस 2 दिन कि 3 दिन जदि आपको एलर्जी चेंज करेंगे घरे कॉकरोच जदि अच्छी आप निपात करेंगे एवं सबुठ बड़ जिनस है निजर इम्यूनिटी जदि आप मेंटेन करेंगे जदि रेगुलार आप सुस्थ रहा चाहते आप सुषम खाद्य खाइबे रेगुलार एक्सरसाइज करेंगे योग किंबा प्राणायाम कले आपणकर श्वास नली श्वास प्रक्रिया भल श्वास प्रक्रियार इम्यूनिटी ठीक एतद व्यतीत जो आमर खाद्य प्रणाली अच्छी भारतीय संस्कृति हिसाब से जो खाद्य प्रणाली आम रोचु जो आमर इम्यूनिटी बढ़ावाई जो जिनस गुड़िक अच्छी जमीक आजिकल आप जानते काढ़ार व्यवहार कराऊँच हलदीर व्यवहार कराऊँच आ माध्यम आमर निजर इम्यूनिटी सेलुलार इम्यूनिटी बढ़ा जाई पारिबो।